हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज हम करने वाले हैं मेरे साइकिल की फुल सर्विस। तो ये रही मेरी साइकिल। ओ सॉरी ये नहीं, ये साइकिल पूरी वॉश करते हुए हम लोग वीडियो को स्टार्ट करेंगे। तो फिर हमको लेना है, अभी पहले हम लोग करेंगे ब्रेक टाइट, तो उसके लिए हमको लेना है 5 mm के 150। हाँ, ये 5 mm इसको हमको कर लेना है टाइट। आप देख सकते हैं हम लोग ने ब्रेक बहुत अच्छे से किया, ब्रेक बहुत अच्छे से काम कर रहा है। अब हमको करना है, अब आपको मैं एक चीज़ दिखा दूँ, क्या आपको साइकिल में करेगा, ये क्रैंक बार बार लूज हो जाता है। अगर आप स्टंट करोगे तो ये क्रैंक बार बार लूज होगा। तो इस चीज़ को सॉल्व करने के लिए हमको चाहिए, अभी मैं आपके लिए खुद निकाल रहा हूँ बस 2 मिनट में। अभी हम आपको इसको भी ये प्रॉब्लम है, इसके लिए हमको चाहिए एक बॉक्स रेंच, ये सब देख सकते हो। इससे आपको कुछ नहीं करना है।